نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعلني وزيرا من أهلي. اللهم فقهنا في الدين، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ويورنا نمبر 231. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف. اور جب تم لوگ اپنی بیویوں کو طلاق دو اور پھر وہ اپنی عدت پوری کر لیں تو یا تو معروف طریقے سے انہیں روک لو یا پھر اچھے انداز سے انہیں رخصت کر دو. ولا تم سکوہن درارا لتعتدوا، اور تم انہیں مت روکو اس ارادے سے کہ تم انہیں نقصان پہنچاؤ، نقصان پہنچانے کے ارادے سے کہ تم حدود سے تجاوز کرو. ٹھیک ہے، تو ایسا نہیں کر سکتے کہ تم انہیں تنگ کرنے کے لیے روک لو کہ میں اس کی ذرا اور خبر لے لوں، میں اس کو اور تنگ کروں، اس نے مجھے اتنا زندگی میں تنگ کیا تو میں تو اس کو اب چھوڑوں گا ہی نہیں، اور اس کو بلا وجہ روکوں گا اور اس کو تنگ کروں گا، ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا. اگر طلاق ہو جائے گی اور یہ آزاد ہو جائے گی، ٹھیک ہے، تو روک تنگ کرنے کے لیے روک لو کہ میں اس کی ذرا اور خبر لے لوں، اگر طلاق ہو جائے گی تو یہ آزاد ہو جائے گی. ٹھیک ہے، تو یہ تو آزاد ہو جائے گی تو پھر تو میں اسے تنگ ہی نہیں کر سکتا، تو پہلے میں اس کو تنگ کروں پھر میں اس کو جانے دوں. ٹھیک ہے، تو یہ نہیں کر سکتے. تو لوگوں کو اتنا غصہ چڑھا ہوا ہوتا ہے کہ ٹھنڈا ہی نہیں ہو رہا ہوتا، اور وہ اس لیے صرف صرف اس لیے رجوع کر لیں کہ عورت کو مزید پریشان کریں، اسے تکلیفیں پہنچائیں، اور یا اس کو باندھ کے رکھیں، وہ اپنی مرضی سے اگر آگے بڑھنا چاہ رہی ہے، یا کوئی بہت سارے اس میں سینز ہوتے ہیں نا، بہت سارے ریزنز ہو سکتے ہیں. ریزنز دیکھیں، کوئی عورت کے نیت وغیرہ یا چاہت وغیرہ کیا ہے، اس کی تو فی الحال بات ہی نہیں ہے نا. بات اصل میں کیا ہے کہ اگر بیویوں کو طلاق دو اور پھر وہ اپنی عدت بھی پوری کر لے تو پھر یہ معروف طریقے سے انہیں روکو یا پھر اچھے طریقے سے انہیں رخصت کر دو، بری نیت سے نہیں روک سکتے، یہ اصل میں کہا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسِي، اور جو کوئی بھی یہ کام کرے گا تو وہ بیسکلی اپنی جان پر ظلم کرے گا. وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا، اور اللہ تعالیٰ کی آیات کو مذاق مت بناؤ. مطلب کہ اللہ تعالیٰ کی آیات میں جو اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں ان کی روح کے مطابق عمل کیا جائے، اور ان کے اگینسٹ جانا جو ہے وہ اصل میں اللہ تعالیٰ کی آیات کا مذاق اڑانا ہے، اور یہ کام نہ کیا جائے. وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اور یاد کرو اللہ کی نعمت اپنے اوپر، اللہ کے انعامات جو ہیں تمہارے اوپر ان کو یاد کرو. وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُم مِّنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ، اور جو اس نے نازل فرمائی آپ پر کتاب اور حکمت، يَعِظُكُم بِهِ، وہ اس کے ذریعے سے تمہیں نصیحت کر رہا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کی جو ایسی عظیم نعمتیں پانے کے بعد بھی اگر تم نے اس کی حدود کو توڑا اور اس کی شریعت کو مذاق بنایا تو پھر اس کے اوپر گرفت بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، وہ تمہیں نصیحت کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ تمہیں نصیحت کر رہا ہے، مطلب اس نصیحت کو فالو کیا جائے. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور کانشیس رہیں اللہ سے، اللہ کا تقوی اختیار کریں، گناہوں سے بچتے رہیں، اللہ سے ڈرتے رہیں. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور جان لو کہ بے شک اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. مطلب یہ کہ تمہیں پتہ ہے کہ اللہ خوب جاننے والا ہے، اس بات کو ذرا دوبارہ سوچ لو اور اس طرح کا کوئی کام مت کرو. سوری، اسکرین اوپر چلی گئی، انگلی لگی ہوگی میری، مجھے پتہ ہی نہیں چلا ریکارڈنگ کے دوران پڑھتے پڑھتے. ٹھیک ہے، تو یہ اب دیکھیں یہ چھوٹے چھوٹے معاملات ہیں، اور ہم لوگ کیا سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے کوئی اس میں کوئی گناہ ہی نہیں کیا، ہم نے تو کچھ غلط کیا ہی نہیں ہے. تھوڑی اگر زبان چلا لی، کسی کو دھکا دے دیا، کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا کر لیا، ایک دوسرے کے گھر والوں نے ایک دوسرے کو برا بھلا کہہ دیا، چیزیں چھیننا شروع کر دی، بچوں کو چھیننا شروع کر دیا، برا سلوک کرنا شروع کر دیا، تو یہ سارا کچھ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ سارا کچھ، ہر طرح کا برا سلوک اب میں نے یہاں پر کاؤنٹ کیا، اس سے بھی زیادہ بڑے بڑے برے سلوک ہو رہے ہوتے ہیں طلاق کے معاملات میں، اس سے کم یا اس سے زیادہ، یعنی زیادتی ہو ہی رہی ہوتی ہے، چاہے وہ کسی بھی لیول کی ہو، تھوڑے لیول کی ہو یا زیادہ لیول کی ہو، وہ ہو رہی ہوتی ہے. تو
हर उस ज्यादती से, हर हद से गुजर जाने को, हर तरह के नुकसान पहुंचाने से मना किया जा रहा है कि अगर रोकना है तो भी मारूफ तरीके से रोका जाएगा, तलाक रजाई में, ठीक है, और ख्याल किया जाएगा औरत का, और अगर उसको जाने भी देना है, रुख्सत भी करना है, तो भी अच्छे तरीके से ही रुख्सत किया जाएगा और उसे जाने दिया जाएगा। बुरी नीयत से यहाँ पर या बुरे तरीके से कुछ भी नहीं कर सकते। नेक्स्ट आया 232, वाइजा तलक तुम निसा फबलक ना जलहुन्न फला तादलुहुन्न अयं किहना अजवाजहुन्न इजा तरादो बैनहुम बिलमारूफ। और जब तुम अपनी औरतों को तलाक दे तो फिर वो अपनी इद्दत पूरी कर लें, जो 3 साइकल्स की इद्दत थी वो पूरी कर लें, तो मत आड़े आओ इसमें कि वो औरतें फिर निकाह कर लें, ठीक है, अपने साबिक अजवाज से। इसका क्या मतलब है कि जो अगर औरतों को दूसरी मर्तबा भी तलाक हो गई है, किसी औरत ने किसी और से निकाह किया था और उसको फिर से तलाक हो गई है, तो अब अगर वो पिछले वाले शौहर के पास ही जाना चाहती है तो उसको रोका नहीं जा सकता उससे। अगर उसी से वो निकाह करना चाहती होता ना, कभी लोग सोचते हैं कि जी पिछले शौहर के साथ रहने में मुझे ज्यादा बेनिफिट था, चलो ये बुराइयां थी, लेकिन घर में तो रखा हुआ था ना, अपना घर तो था, खाना पीना तो देता था, या बच्चों का बाप तो है ना, चलो बच्चों का तो ख्याल कर रहा था, तो आगे तो कोई जिंदगी ही नहीं है, कोई ख्याल करने वाला ही नहीं है, वापस जाना चाहती हूँ। और इनके तलाक हो गई है तो फिर दोबारा से बात करके दोबारा से उनका आपस में भी निकाह हो सकता है, इजा तरादो बैनहुम बिल मारूफ, जबकि वो आपस में रजामंदी के साथ, भले तरीके के साथ रजामंद हो जाए, ठीक है, मारूफ तरीके के साथ रजामंद हो जाए। तो ये जो निकाह सानी है ये असल में हलाला ही हो रहा है, लेकिन जो हलाला होता है वो प्लान करके करना वो नाजायज है, वो हराम है, प्लान करके नहीं कर सकते। अलबत्ता अगर नेचुरली दूसरे शौहर से भी तलाक हो जाती है तो इद्दत पूरी करने के बाद अल्लाह ताला ये बता रहे हैं वो औरत के पास ऑप्शंस हैं, वो पिछले शौहर से भी निकाह कर सकती है, किसी तीसरे बंदे से चाहे तो उससे भी निकाह कर सकती है, ठीक है। इन चीजों पर लोगों का मजाक उड़ाना, इसने तो मजाक बनाया हुआ है, हर वक्त तलाक देती रहती है, या अब तुम तीसरी शादी करोगी, इतना कुछ हो गया फिर भी तुम तीसरा निकाह करोगी, यानी लोग इस तरह की बातें करते हैं, तो ये बातें करना बिल्कुल भी जायज नहीं है और बिल्कुल भी इसकी इजाजत नहीं है, ठीक है। तो इन मामलात में फैसिलिटेट ही किया जाएगा। जी सही। देख रही हूँ मैं कि कुछ हमने मिस तो नहीं किया ना। हाँ जी ठीक है, आगे देखिए। ज़ालिका युअज़्ज़ु बिही मन काना मिनकुम युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। ये वो चीज है जिसकी नसीहत की जा रही है तुम में से उसको जो के वाकई ईमान रखता हो अल्लाह पर और आखरत के नसीहत आखरत के दिन पर, ठीक है। ज़ालिका युअज़्ज़ु बिही, ये है जो के नसीहत की जा रही है इसकी मन काना हर उस शख्स को जो के है मिनकुम तुम में से यूमिनु ईमान रखता बिल्लाहि वल यौमिल आखिर अल्लाह पर और आखरत के दिन पर, मतलब कि जो अल्लाह और आखरत के दिन पर ईमान रखता है ना उसके लिए ये नसीहत है और ये यकीनी बात है कि वो इस नसीहत के ऊपर जरूर अमल करेगा। दालिकुम अज़्का लकुम व अतहर, ये जो है तुम्हारे लिए ज्यादा पाकीजा है और अतहर और ज्यादा साफ सुथरा है, ज्यादा उम्दा है, यानी ज्यादा पाकीज़ा साफ सुथरा और उम्दा जो डिसीजन है ना वो यही है, जैसे अल्लाह ताला सिखा रहे हैं कि इस तरीके से करो। वल्लाहु यालम व अंतुम ला तालमून, और अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते, मतलब कि अगर वाकई तुम्हारे अंदर ईमान है ना तब तुम इसी तरह करोगे जैसे अल्लाह ने तुम्हें बताया, और अगर तुम इसके अगेंस्ट जाते हो ना, और आपको पता है लोग अगेंस्ट जा रहे होते हैं कोई ना कोई खानदान में, इवन अपने खानदान वालों को छोड़े, अपने जो है माँ बाप या बहन भाई वो अक्सर बातें करना शुरू कर देते हैं, हाँ है अब तुम ऐसे करोगी वैसे करोगी, ये शौहर के बारे में भी ऐसे ही होता है, यहाँ पर खैर बीवी की बात हो रही है, लेकिन अगर वैसे भी इसका ओपोजिट भी देखें तो जिस मर्द ने तलाक दी होती है उसके बारे में भी इतनी बातें हो रही होती हैं, तो ये तलाक वगैरह को हमारी सोसाइटी में बहुत ही ज्यादा एक अजीब सिचुएशन बना के पेश किया गया है और उसको एग्जैजरेट कर दिया गया और उसमें जुल्म सितम को बढ़ा दिया गया और तलाक को एक धब्बा समझा जाने लगा।
तो ये सारा कुछ नहीं होना चाहिए, बल्कि जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी तलाकें हो जाया करती थी, ये भी एक तरह की, आप समझे, एक नेचुरल प्रोसेस ही है जो कि अब नहीं बन रही दो लोगों की। हो सकता है दोनों ईमान में बहुत अच्छे हैं, तकवा में बहुत अच्छे हों, लेकिन आपस में नहीं निभ रही, नहीं बन रही, और आपस के ताल्लुकात इतने खराब है कि उसकी वजह से आपकी इबादत पर फर्क पड़ रहा है, अल्लाह के साथ आपका जो रिश्ता है वो कमजोर पड़ रहा है। तो बेहतर क्या है कि दोनों अलग हो जाएं, और जो इर्द गिर्द के लोग हैं उनका ताने देना या रोड़े अटकाना या फिर मुसीबतें बनाना, ये सारा कुछ जायज नहीं है उनके लिए भी, ठीक है। तो ये अल्लाह ताला फिर यहाँ पे नसीहत करें कि जो भी करो फिर तुम, अगर तुम वाकई ईमान वाले हो ना, तो यकीनी बात है कि तुम बेहतरीन ही करोगे, और ये जो अल्लाह ताला ने तुम्हें तरीके बताए हैं यही ज्यादा पाक और यही ज्यादा उमदा है, और अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते, ठीक है। तुम्हें नहीं पता, अल्लाह ताला को पता है कि क्या तुम्हारे लिए बेहतर है और क्या तुम्हारे लिए बेहतर नहीं है। जी, आयत नंबर 232 कंप्लीट हो गई, लेकिन अब यहाँ पर हम थोड़ा सा समराइज कर देते हैं, क्योंकि जो तलाक के मामला है ना, इसमें थोड़ी सी फिर भी कंफ्यूजन हो जाती है। तो यहाँ पर इंशाल्लाह समराइज करते हैं, और उसके बाद आगे 233 पे हम नेक्स्ट सेशन में चले जाएंगे। तो बेसिकली तलाक की हमने कौन कौन सी टाइप्स पढ़ी हैं उनके नाम के साथ अब मैं रिपीट कर देती हूँ। एक हमने पढ़ी है तलाक़े रजाई, ठीक है, रुजू जो होता है रजाई उससे है, रुजू करने से। तो तलाक़े रजाई कौन सी होती है कि औरत ने अगर एक तलाक दी थी या फिर दो तलाक़े दी थी और उन दोनों तलाक़ों में अभी इद्दत का है जो टाइम पीरियड वो अभी गुजर रहा है, ठीक है, मुकम्मल नहीं हुआ। तो इद्दत के दौरान दौरान क्या होता है कि शौहर को हक है कि वो रुजू कर सकता है, वो बीवी को वापस ले सकता है, और बीवी को उसमें ये इजाजत नहीं है कि वो अड़ जाए कि नहीं जी मैंने नहीं अब वापस जाना, तुमने मुझे दो तलाकें दे दी थी या एक तलाक दे दी थी और अब मैंने नहीं तुम्हारे पास जाना, ठीक है। हालांकि अभी इद्दत मुकम्मल नहीं हुई, तो ये बीवी ऐसे नहीं कर सकती, शौहर को रुजू का हक है और बीवी को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि वो उसको फैसिलिटेट करें। हाँ, यहाँ पर ये बात नहीं हो रही, कुछ खानदानों में कुछ जगहों पे सिचुएशंस में बहुत ज्यादा जुल्म सितम हो रहा होता है, तो जुल्म और सितम जब हो रहा होता है ना, तब तो फिसके निकाह की भी इजाजत है, तो उन सिचुएशंस की एक्सेप्शंस की फिलहाल बात नहीं हो रही। फिसके निकाह जो है उसके लिए फिर आ, आ, किसी ना किसी फकीह को, मुफ्तियाने कराम को इन्वॉल्व करके तो उस सिचुएशन को खत्म किया जाएगा, वो एक अलग बात है। लेकिन वैसे नॉर्मल सिचुएशन में तलाक रजई में रुजू शौहर को इजाजत है, शौहर का बल्कि हक है, ठीक है। तो ये तलाक रजई हो गई। इसके बाद क्या होता है, यही पहली और दूसरी जो तलाक हुई थी ना, इसी में अगर इद्दत कंप्लीट हो गई है, ठीक है, पहले ही सिचुएशन क्या थी कि इद्दत कंप्लीट नहीं हुई, तो वो तलाक रजई है, मतलब शौहर अभी रुजू कर सकता है, उसके पास हक हासिल है, उसको हक हासिल है। लेकिन अगर पहली और दूसरी तलाक के बाद इद्दत ही कंप्लीट हो गई तो उसको कहते हैं तलाक बायन, ठीक है, तलाक बायन। और उसमें क्या होता है, उसमें शोहर और बीवी का जो रिश्ता है ना वो फिर टूट जाता है। अब क्या है, अब अगर ये रिश्ता वो दोबारा जोड़ना चाहते हैं तो क्या पॉसिबिलिटी है, तो यहाँ पर हलाला वगैरह की जरूरत नहीं होती, बल्कि शोहर वैसे ही दोबारा अलबत्ता पैगाम भेजेगा निकाह का, और अब ये औरत की मर्जी पर है कि वो उसी पुराने शोहर को एक्सेप्ट करे या वो कहे कि जी नहीं मैं तो जा रही हूँ मुझे नहीं करना। तो ये निकाह सानी है बेसिकली, कि वो उसी साबिका शोहर से ही दोबारा निकाह कर ले, और या फिर औरत को ये भी हक है वो अपनी मर्जी से किसी और से निकाह कर ले, उसके पास ये दोनों ऑप्शंस अवेलेबल हैं। लेकिन ये सिर्फ पहली और दूसरी तलाक के बाद बात हो रही है, ठीक है, तीन तलाकों की बात नहीं हो रही। अक्सर लोग काउंटिंग जानबूझ के गलत करते हैं सिर्फ अपने आप को फैसिलिटेट करने के लिए, कि जी जो सिचुएशन हमने बिगाड़ी है ना हम उसको रिवर्स कर लें। तो अगर तीन तलाकें हो गई हैं उसकी बात ये नहीं हो रही, पहली और दूसरी तलाक हुई थी उसमें इद्दत मुकम्मल हो गई है, दैट इज तलाक बायन। अब बीवी और शोहर के पास क्या ऑप्शन है, कि शोहर के साबिका शोहर के पास जो ऑप्शन है तो वो इसी बीवी को दोबारा निकाह का पैगाम अलबत्ता भेज सकता है, और इसी साबिका बीवी के पास अब ऑप्शन क्या है, या तो वो इसके निकाह के लिए मर्जी है या किसी और से भी निकाह कर सकती है, मर्जी है, ठीक है। ये हो गया। और थर्ड काइंड ऑफ तलाक कौन सी है, दैट इज तलाक मुगल्लज, ठीक है, तलाक मुगल्लज।
अब ये क्या होता है, ये जब तीसरी तलाक हो जाती है और तीसरी तलाक के बाद जब तक इस औरत का निकाह किसी और मर्द से ना हो जाए और वो भी इसे तलाक ना दे दे, तब तक वो साबिका शौहर के पास वापस नहीं जा सकती, जिसको कि हलाला कहते हैं, जो कि हमने इस आयत में अभी बात की थी। तो तलाक मुगलिस क्या है कि अब तीसरी तलाक हो गई औरत को, तीसरी तलाक हो गई है, इद्दत कंप्लीट हो गई है। अब तीसरी तलाक के बाद अलबत्ता शौहर जो, अब ये औरत इसी मर्द के पास, ये जो साबिका शौहर है इसके पास वापस नहीं जा सकती। तीन तलाकें हो गई, कहानी खत्म, सिलसिला ही खत्म, अब दोबारा इसके पास नहीं जा सकती। निकाह सानी का भी ऑप्शन खत्म हो गया, अब सिर्फ इद्दत कंप्लीट करेगी और फिर जो किसी और के साथ अब निकाह की इजाजत है। अब इस शौहर से निकाह ही नहीं हो सकता, ठीक है, किसी और के साथ निकाह की इजाजत है। अगर निकाह करती है और वहां से इन केस कोई प्रॉब्लम होती है, वहां से तलाक हो जाती है, अब दूसरे शौहर से भी अगर तलाक हो गई अल्लाह की तरफ से, ठीक है, प्लान नहीं इसमें कर सकते, ये मैंने आपको बताया था, अल्लाह की तरफ से ये अगर दूसरे शौहर से भी तलाक हो जाती है, तब अलबत्ता इसके पास ये ऑप्शन दोबारा आ जाता है कि साबका शौहर के पास चाहे जाना चाहे, चाहे किसी और तीसरे से निकाह करना चाहे, ठीक है। तो इन बातों का मजाक भी नहीं बनाना चाहिए, ठीक है। अल्लाह ताला ने मना किया भी, हमने पीछे ही देखा कि अल्लाह ताला की आयात का मजाक मत उड़ाओ, मजाक मत बनाओ। जो अल्लाह ताला ने ऑप्शंस दिए हैं ना, और जो इजाजतें दी हैं या जो प्रोसेस रखा है, वो ईमान वालों के लिए रखा है और इसी में हमारे लिए बेनिफिट्स हैं, ठीक है। तो हमने क्या सीखा है कि हलाला प्लान करके नहीं कर सकते, अलबत्ता अगर अनप्लान्ड है तो फिर ये प्रोसेस है और इस तरीके से ये मुकम्मल तौर पर जायज है। तो ये जो आयत नंबर 232 है ना, इसमें बेसिकली ये हिदायत दी जा रही है कि तलाक बायन के बाद अगर वही औरत और वही मर्द फिर से निकाह करना चाहें, तो अब किसी को आड़े आने की इजाजत नहीं है, तंग नहीं कोई कर सकता, कोई करीबी रिश्तेदार उसमें रुकावट नहीं बन सकते, दूर के भी कोई उसमें रुकावट नहीं बन सकता कि इस शख्स ने तो पहले तुम्हें सताया था, अब तुम इससे क्यों निकाह करी, एटसेट्रा एटसेट्रा। औरत में ना इस मामले में बहुत ज्यादा अल्लाह ताला ने इंडिपेंडेंस दी है कि वो इस तरह के मामलात में अपना डिसीजन ले सकती है। जालिका यू आजू, हाँ जी, आयत तो हमने मुकम्मल पढ़ ली थी, ठीक है। ये वो चीज़ है जिसकी अल्लाह ताला आपको नसीहत कर रहे हैं। तो तलाक की जो थ्री टाइप्स हैं वो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन करके इसको समराइज कर दिया। तो आगे इंशाल्लाह दूध पिलाने वाली जो आयात है वो स्टार्ट हो जाएंगी 233 से, और आगे फिर कंटिन्यू होता रहेगा इंशाल्लाह। वाखिर दवाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सुभानका سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.